देख रहे हैं तो वो सुन ले। यहाँ पर हमारे जुबेर प्लम्बर इसके प्लम्बिंग वाले मिक्सर फिटिंग कर रहे हैं और इन्होंने मिक्सर का जो आजू बाजू का था 7 इंच रखा है और ऊपर का भी 7 इंच रखा है। और यहाँ पर हमारा जैगुआर का मिक्सर बटाने वाले हैं। हाँ, और ये हमारे जुबेर प्लम्बर का चेहरा नहीं दिख रहा है और ये चेहरा भी दिखा नहीं रहे। और ये हमारे दादू प्लम्बर है, ये हंसते हैं बहुत और ये तोड़ा ताड़ी सी करते हैं तूफान की जैसी। और ये जुबेर प्लम्बर की दाढ़ी दिख रही है बस। और ये वालेकुम सलाम बोलने वाले कौन आ गए? बंद है गाड़ी, सब चमका रहा है तुम्हारे को। टेप दे रे, किसको करे टेप दे रे। ये नल की आए। ये देखो ये जुबेर प्लम्बर माप ले रहे हैं, जो नल का सरकारी नल का माप आता है। 7 फुट मग वो देगा लावी ते कुठे कॅमेरामॅन